अगर आपके घुटनों में भी बैठने उठने पर या चलने पर कट कट सी आवाज आती है और ये आप जानना चाहते हैं कि ऐसा क्यों होता है, तो इससे कई कारण हैं, जिनमें से एक मुख्य कारण है कि जोड़ों के बीच में एक फ्लूइड होता है जिसको साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं, और आम भाषा में उसको बोलते हैं ग्रीस, जो कि कम हो जाती है, जिसके कारण हड्डियां एक दूसरे से रगड़ने लग जाती हैं। उससे जो कट कट की आवाज आती है। लेकिन इसके और अन्य कारण भी हो सकते हैं। उस जानने के लिए इस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो को देखें।